हेलो गाइस, मेरा नाम है रसिंग और आप देख रहे हैं हीरा सिंह एक्सपेरिमेंट। गाइस आज हम करने वाले हैं जो कि हमारी ये ब्लेड आती है, इसे हम पानी में उबलाने वाला। तो आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलो गाइस हम शुरू करते हैं। हेलो गाइस, हमको जरूरत पड़ेगी एक माचिस की और दो ब्लेड की और एक ग्लास की, जो कि और ये हमारी एक पिन है। गाइस हम शुरू करते हैं वीडियो को। हमको चाहिए इसमें से दो माचिस की पीली और हमको इसको ओपन कर लेना है और इसको कुछ इस तरीके से इसमें लगाना है। और अब हमें जरूरत पड़ेगी दो कॉपर के वायर की, इन दोनों को लगा देंगे। इसमें डाल देंगे पानी, नहीं तो उसको इसमें रख देना इस तरीके से। और गाइस अब इसमें बिजली भेजता हूँ और गाइस जो हमारा पानी है वो उबल रहा है।